वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम लोग मुझे हाफिज शराफत के नाम से जानते हैं। आपका ये फार्म कहाँ पर पड़ता है, एड्रेस बताएं। ये सैदपुर खजुरिया उमरिया कब्रिस्तान के पास KGN गोट फार्म के नाम से हमारा फार्म है, यूपी के जिला बरेली के अंदर। आपकी शुरुआत आपने कब की थी फार्म की? शुरुआत किए हुए हमें लगभग 2 साल हो गई। चलिए आप कुछ अपने बकरों के बारे में बताएं और बकरे दिखाएं। तुम से वहां बैठ जाओ। आपके पास कुल कितने जानवर हैं अभी तो जानवर हमारे पास 37 हैं, लगभग 65 थे, जिसमें 19 बकरी हमने सेल आउट कर दी बरबरी में। अब इस समय हमारे पास सारे खस्सी बकरे हैं जो हम बकरीद के लिए बकरीद 2026 के लिए तैयार कर रहे हैं। कौन सी नस्ल है आपके पास? हमारे पास इस समय लगभग ज्यादातर सिरोही है, बाकी 2-3 बकरे हैं जो एक बकरा गुजरी में है, एक बरबरा है ब्रीडर, और एक सिरोही में है, बल्कि 2 सिरोही में है, एक गुजरी में है, एक बरबरा है। बाकी सब ज्यादातर हमारे पास सोजत हैं। बरबरा है, इसका जरा देखिए, ये CIRG बिलेट लाइन का है। ये सेल के लिए है या नहीं? ये अगर अभी कोई पार्टी चाहेगी तो सेल कर देंगे, अगर किसी को चाहिए तो हम दे देंगे। और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में बकरा है, प्योर बरबरा, जो एशिया का सबसे बड़ा रिसर्च सेंटर है CIRG। ये CIRG की ब्लड लाइन है, मथुरा से लेके आए थे हम इसको रोक रखा है अभी। माशाल्लाह बहुत प्यारा बच्चा है, गोल मटोल खूबसूरत, अल्लाह नजरे बद से बचाए। आप अपना कॉन्टेक्ट नंबर बताएं। 8958143786 ये हमारा कॉन्टेक्ट नंबर है। और देखिए सिरोही में हम अपना फार्म का सबसे बिगेस्ट यानी कि सबसे बड़ा, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत बकरा दिखाते हैं। हाइट देखिए इसकी, ये हाइट आपके अंदाज में कितनी हाइट होगी? इसकी हाइट लगभग 42-43 तो होगी। हाइट चेक नहीं करी कभी, 43-44 भी हो सकती है। कितने दांत पे है? बुराडो ये फुल दांत पे है, फुल तैयारी पे है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। इस समय ये 75 किलो बॉडी वेट पे है, और बकरीद तक इसको कुंटल पार इंशाल्लाह ले जाना है, अल्लाह ने चाहा, उसके रसूल ने। अल्लाह नजरे बद से बचाए। हमारा काम है मेहनत करना, और हम इंशाल्लाह इन पे मेहनत कर रहे हैं दिलो जान से। बाकी क्या रिजल्ट आएगा ये अल्लाह की मर्जी है, उसकी रजा पे राजी है। हमारे फार्म का फिलहाल ये सबसे टॉप और सबसे हाई वेट बॉडी वेट में ये बकरा हमारा है सिरोही। बहुत ही प्यारा बच्चा है माशाल्लाह। थोड़ा बीच में बीमार हो गया था ना, अब तक तो है लगभग 90 प्लस होता ही है। मेरे भाइयों कोई चीज अच्छी देखा करें तो माशाल्लाह जरूर कह दिया करें। माशाल्लाह कहने से नजर नहीं लगती है, और जानवर जो है वो नजर का बहुत शिकार होता है। चलिए आइए देखिए, हम आपको एक वाइड आइज में सोजत, प्योर सोजत, वाइड आइज में खुले कान खूबसूरत बच्चा दिखाते हैं। राजू जरा सेट से होना, गुलाबी चमड़ी में खुले कान में बहुत ही प्यारा बच्चा माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इसको नजर बद से बचाए। बनने वाली चीज इंशाल्लाह ये बकरीद पे हम आपको दिखाएंगे कि क्या क्वालिटी इसकी। आंख देखिए, वाइड आइज देखिए। कितने केजी बॉडी वेट है? बॉडी वेट ऐसे ही होगा लगभग 70 kg पे इंशाल्लाह। दूसरा बकरा दिखाएं। प्योर सोजत, और अब ये 2 दांत अभी हुआ है। कितने केजी बॉडी वेट है? तकरीबन 60 kg बॉडी वेट पे होगा इस समय। बहुत ही खूबसूरत भरा हुआ बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम से। हम लोग क्या है, ये हमारे राजू भाई हैं, बड़े भाई हमारे, ये इनका काम है, ये सारा काम यही देखते हैं, और बहुत मेहनत करते हैं दिन भर, रात में भी मेहनत करते हैं। बाई चांस अगर कोई बच्चे किसी तरह की कोई तकलीफ हो तो रात बिरात टाइम बेटाइम
क्योंकि ये एग्रीकल्चर लैंड है और किसानी का काम जो होता है ना, वो टाइम बे टाइम हमेशा उसका टाइम नहीं होता है, कोई किसी भी समय जरूरत हो सकती है। तो हम लोग मिलके यहाँ काम करते हैं। राजू भाई हमारे बहुत मेहनत करते हैं, इनका ही काम है ये सब, और खिलाते पिलाते भी यही हैं, इनकी देखभाल भी यही करते हैं। आप डाइट में क्या देते हैं? डाइट में तो हम बहुत कुछ देते हैं। हमारे यूपी जिला बरेली के अंदर शायद हमसे ज्यादा कोई नहीं देता होगा बरेली के अंदर। स्टार्टिंग का शेड्यूल बताएं आप, स्टार्टर में क्या देते हैं? देखिए, स्टार्टर में हरियाणा से हमने लौंग पत्ती मंगवाई है। लौंग पत्ती देते हैं, मक्का और जौ और बाजरा, यानी कि गर्मियों में लगभग 8 महीने जौ चलती है। मक्का, जौ, गंदूम यानी गेहूं, गंदूम गेहूं को कहते हैं, उर्दू का वर्ड है। और बाजरा, इस समय सर्दी का मौसम है तो कंटिन्यू बाजरा चल रहा है, ठीक है। उसके बाद मूंगफली देते हैं ना, मूंगफली का भूसा। मूंगफली का भूसा देने के बाद फिर हम हरी पत्ती देते हैं। मतलब दिन भर हमारा शेड्यूल चलता रहता है। फिर शाम को फिर हम 7 बजे, 6:30, 7 बजे के टाइम इनको फिर हम दाना मिक्सर देते हैं, जिसमें हमारा कैल्शियम और सर्दियों का मिक्स ऑयल हमने जो बनाया है, वो पर्सनल हमारा मिक्स ऑयल है, वो ऑयल मिलाते हैं दाने में, कैल्शियम मिलाते हैं। 10 दिन कैल्शियम चलता है और 10 दिन प्रोटोन वेट चलता है। वो मिला के फिर मेथी दाना, मक्का जौ तो नहीं है इस समय, बाजरा और गेहूं और चने की फाड़, जो चना होता है उसको जो उसके 2 टुकड़े जो कर दिए जाते हैं, तो उसकी चने की फाड़ जो है वो दी जाती है शाम को। जैसे कि ये बच्चा देख रहे हैं आप, जी, इसका कितना बॉडी वेट होगा? ये समथिंग 70 kg पे है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से। माशाल्लाह। और थोड़ा अभी बीच में ये इसको एक बीमारी हो गई थी, जो पैरों से ना सर्दियों में अकड़न जकड़न जो हो जाती है, तो उसकी वजह से थोड़ा वेट लॉस है इसका भी, न वरना 70 प्लस होता ही है। और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा बच्चा है माशाल्लाह, अल्लाह नजरे बद से बचाए। बहुत ही प्यार करता है ये जहां पर मैं होता हूँ वहां मेरे पास आ जाता है। अभी थोड़ा घबरा रहा है, बाकी ट्रीटमेंट इसका चल रहा है। ये पैरों में देखो थोड़ी अकड़न जकड़न दिखाइए आप, अकड़न जकड़न की शिकायत है, इसका ट्रीटमेंट चल रहा है, काफी सुधार में है, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ये सर्दियों में अक्सर हो जाता है जानवरों को। और शैतान है माशाल्लाह, हंसते बोलते खेलते कूदते, बहुत खुश। हमारे फार्म में हमारे सभी बकरे बहुत खुश रहते हैं। इसको हमने नाम दिया है बारहसिंगा, इसके सींग बड़े हैं। बहुत प्यारे सिक्कों का है, सिक्के दिखाइए आप, देखिए क्या सिक्के हैं माशाल्लाह, इसके बिल्कुल अलग ही सिक्के हैं तमाम बकरों में। आपके फार्म पर सभी बकरों के नाम है? हमारे फार्म पे एक एक बकरे का नाम है, किसी का वकील है तो किसी का गुज्जर है। जैसे कि ये बकरा दिख रहा है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है गुज्जर 1। कितने बॉडी वेट पे होगा? इसकी हाइट देखिए, पहले आप हाइट देखिए, मेरे पेट नाभि से ऊपर जा रहा है। इसकी हाइट मेरे हिसाब से इस समय होगी 47-48 हाइट होगी इसकी। कितने केजी? और ये अभी वेट नहीं लिया है इसने, वेट नहीं लिया, अभी हाइट ही बढ़ा रहा है माशाल्लाह। हाँ ना, इधर को मुंह देख रहे हो खड़े के यार राजू भैया। देखिए 2 दांत पे है जब, अभी फ्रेश 2 दांत किए, 2 दांत पे माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के फजलो करम से अगर ये वेट पे जब आएगा ना तो बहुत हैवी वेट बनेगा। हाइट देखिए इसकी, हाइट कहाँ जा रही है, अरे सामने ऐसे थोड़ी हाइट देखिए इसकी माशाल्लाह, लेंथ देखिए, अभी 2 दांत पे है। बकरा ईद तक कितने बॉडी वेट पे होगा? ये तो अल्लाह की मर्जी है, हमारी कोशिश है, हमारा काम है मेहनत करना। हम मेहनत कर रहे हैं, खिलाने पिलाने का, हर चीज का देखभाल, ट्रीटमेंट, कोई बीमारी उसका इलाज, ये सब हमारी जिम्मेदारी है। बाकी वेट गेन बकरा कितना कर रहा है ये अल्लाह की तरफ से है, वो तो किस्मतों का खेल है। बाकी लगभग मान के चलिए 90 तक बकरा ईद तक पहुंचेगा आराम से, 90 या 100। ये इस बकरे का हमारे नाम जो है वो बादशाह है। ये शाहरुख खान है, शाहरुख खान के नाम पर रखा बादशाह। माशाल्लाह क्या खूबसूरत, बढ़िया सीने का माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बढ़िया खुले पैरों का। अभी ऊना था, हो सकता है 2 दांत हो गया हो। हाँ अब 2 दांत हुआ है। दांत देख लिए, दांत दिखाइए सही से, ताकि कोई ये ना कहे कि हम गलत बोल रहे हैं। देखिए 2 दांत। और आप
वाइट आइज से कुछ बच्चे दिखाएं। वाइट आइज में हमने अभी आपको दिखाया था, हमारे पास ब्राउन टप्पा। वाइट आइज में हमारा कश्मीरी और शहनशाह। भैया जाओ तो सोजत में, दरअसल ज्यादातर हमारे पास सोजत में ही है। और देखिए वाइट आइज में है ये, दोनों वाइट आइज। दोनों वाइट आइज में है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक इनको नजरे बद से बचाए, सेहत और सलामती दे। इन दोनों का नाम क्या है? इसका नाम शहनशाह है और इसका नाम कश्मीरी है। ये थोड़ा कश्मीरी टच में लग रहा है। हाँ, कश्मीरी टच में, इसी इसका नाम कश्मीरी रख दिया। कश्मीरी टच में तो नहीं, थोड़े बहुत बाल कश्मीरी जैसे हल्का फुल्का, मतलब 100% में से 5% लुक है इसका। और ये नवाब है हमारा, ये क्या नाम नवाब है? ये नवाब है, नवाब है, बढ़िया सिक्के माशाल्लाह। कितने केजी बॉडी वेट पे होगा? ये लगभग होगा 85 केजी बॉडी वेट पे होगा इस समय। हाँ, देखिए आप, दांतों में ये 4 दांत हुआ है अब। 4 दांत, दांत दिखाई राजू इसके ऊपर का होंठ उठा लो। ऐसे उठाने से क्या फायदा, इस वाले हाथ से उठाओ ऊपर का होंठ। दिख गए। दिख गए। ये 4 दांत पे अब है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी खाएगा पिएगा, 5 महीने बकरीद पे है। अपनी तरफ से पूरी कोशिश है, दिलो जान से मेहनत करेंगे, भरपूर अच्छा बनाएंगे, बाकी अल्लाह की मर्जी है। देखिए ये हमारा, इसका नाम हमने रखा है वफादार। ये वफादार है, बहुत बेहतर प्यारा बच्चा माशाल्लाह। और इसकी भी वाइड आइज है, देखिए। इसके कान दिखाएं आप। हाँ, क्या पिंक चमड़ी, बिल्कुल गुलाबी बच्चा है। देखो कान देखें आप, ऐसे देखें आप, खुला कान। कितने केजी बॉडी वेट? ये देखिए, ये पिंक चमड़ी, पिंक। अभी तो बच्चा है, ऊना है, अभी क्या बॉडी वेट होगा इसका, अभी तो खा पी रहा है। देखिए ऊना बच्चा है माशाल्लाह। ये ऊना। ये है हमारा सुरोई, बहुत ही प्यारा बच्चा माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के फजलो करम से अल्लाह नजरे बद से बचाए। सूरज हट, सारा बदतमीजी कर रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये ऊना है माशाल्लाह। देखो है, 2 दांत हो गया भाई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये लगभग 55 किलो बॉडी वेट पे इस समय होगा। बहुत ही प्यारा बच्चा है, खुली पेटी का है और खुला सीना। पैर देखिए, आगे से दिखाइए आप, ये देखिए, बनेगा, बनने वाला बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह। ये लदक आ रही ना, खुले पैर का है, देखिए बहुत ही प्यारा बच्चा है। कहने को बहुत मानता है ये। हाँ, कहने को बहुत मानता है, सुनता बहुत प्यार से।